धनबाद यानी कोयलांचल, देश की कोयला राजधानी, या नाम आते ही बरबस जहन में सिर्फ खदानें ही खदानें आ जाती है। ऐसा लगता है कि देश के इस छोटे से हिस्से में चारों ओर सिर्फ कोयला ही कोयला बिखरा है और कहीं अंडरग्राउंड या कहीं खुली खदानें ही हैं। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है जनाब। इस कोयलांचल में खदानों के अलावा प्रकृति की मनमोहक और दिल को लुभा देने वाले नज़ारे भी भरपूर मात्रा में उपलब्ध हैं। शहर के बीचों बीच मौजूद ढांगी पहाड़ी पिछले 2.5-3 दिनों से लोगों के लिए आकर्षण का केंद्र बना हुआ है। दरअसल पिछले 2.5 दिन से यहाँ लगातार बारिश हो रही है, चारों ओर पानी ही पानी है, लेकिन इनके बीच ढांगी पहाड़ी पर मानो स्वर्ग उतर आया है। पहाड़ी पर दिन में बादलों की अटखेलियां देखकर राहगीर बरबस ठिठक जा रहे हैं। कई लोग अपने वाहनों से उतरकर इस अद्भुत दृश्य को मोबाइल के कैमरे में कैद कर रहे हैं, तो कोई काफी देर तक अपनी आंखों को और दिलों को, दिमाग को तरोताजा कर रहा है। पहाड़ी पर कभी बादल उतर रहे हैं तो कभी पूरी पहाड़ी को अपनी गोद में सिमटा ले रहे हैं, कभी पूरी पहाड़ी ही बादलों के बीच गुम हो गई है। ऐसा मनमोहक दृश्य देखकर लोग आश्चर्यचकित रह जा रहे हैं। वहीं कई लोगों ने कहा कि काश सरकार या कोई जिम्मेदार अफसर इस पर्यटन के लिहाज से भी विकसित कर पाता, तो नाहक ही कहीं पहाड़ी जंगल के दृश्य देखने किसी और राज्य की ओर जाते।